तो दोस्तों कैसे आप सभी। दोस्तों आज मैं अपना एक माइक्रोफोन अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ जो कि हेडफोन है, जिसको मैंने काफ़ी दिन पहले मंगाया था हो गया, लेकिन उसका मैंने अनबॉक्सिंग नहीं किया था, जो कि काफ़ी आप देखेंगे ज़्यादा पुराना हो चुका है। तो अभी मैं उसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, इसमें है क्या और ये प्रोडक्ट कैसा है। इसके अंदर आप देख सकते हैं एक माउस, ये हेडफोन है जो कैसा है अभी मैं बताता हूँ कैसा है ये। और एक ये हेडफोन चार्ज करने के लिए केबल दिया है जो कि टाइप सी है, आप देख सकते हैं। और एक वायर है जिसको आप लैपटॉप से या डेस्कटॉप से इसको आप यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे ये दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। और बाकी ये मैनुअल है कि कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, देख सकते हैं आप। ये हेडफोन कैसा अभी मैं बताता हूँ। बता दो कि ये हेडफोन साउंड कोर का है, आप देख सकते हैं साउंड कोर। अभी मैंने इसको ज़्यादा दिन नहीं हुआ, आप देख सकते हैं हो गया 4-5 महीने हो गया इसको मंगाया। आप देख सकते हैं इसका ये पूरा जिस इसके ऊपर रबड़ लगा हुआ रहता है, देखिए आप पूरा निकल चुका है, देख सकते हैं 6-7 महीने हुआ इसको खरीदे हुए। यहाँ आप देख सकते हैं। बाकी इसकी आवाज़ और बाकी जो है वो सही है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी ये देखिए इतना जल्दी खराब हो गया। और बाकी इसमें आप देख सकते हैं एक आवाज़ कम ज़्यादा करने के लिए बटन दिया है, लेकिन दिया है ऑन ऑफ करने के लिए। और यहाँ पे आप इसका केबल लगा सकते हैं लैपटॉप से या मोबाइल जोड़ने के लिए। और एक ये है टाइप सी चार्जर जहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं इसको। और यहाँ पे इंडिकेटर दिया है, आप देख सकते हैं। तो और काफ़ी मेरा रिव्यू ऐसा है कि इसको अभी मैंने 6-7 महीने पहले खरीदा है, लेकिन देखिए कैसा हो गया, आप देख सकते हैं साउंड कोर का है ये। तो इसको मैं अगर मुझे रेटिंग देना होगा तो इसको मैं 5 में से 2 का रेटिंग दूंगा, क्योंकि इसका बिल्ड क्वालिटी एकदम अच्छा नहीं है और इसकी आवाज़ क्वालिटी ठीक है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी नहीं अच्छी है। और इसमें आप देख सकते हैं, और इसको आप यहाँ से साइज में बड़ा कर सकते हैं, देखिए ये ऐसे इधर से भी कर सकते हैं। और इसकी स्पेसिफिकेशन में क्या मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसमें मल्टी पॉइंट कनेक्शन है, फोल्डेबल डिज़ाइन है, फास्ट चार्ज जो कि 5 मिनट चार्ज करेंगे तो 4 घंटे चलेगा, ऑल डे कंफर्ट है, और ब्लूटूथ 5.3 है। इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। बाकी ओवरऑल मैं बता दूं तो आप सामने देख सकते हैं ये साउंड कोर का माइक है कि अभी 6-7 महीने हुआ है इसका। देखिए बिल्ड क्वालिटी कैसा सब निकल गया।